तुम्हारे अखलाक आलीशान, तुम्हें माफ करना आता हो, तुम्हें दरगुजर करना आता हो, तुम्हें राय से हटना आता हो, तुम्हें इनकार सुनना आता हो, तुम अपनी राय के 100% खिलाफ करने की ताकत रखो, तुम माफ करने की ताकत रखो, तुम कड़वे से कड़वे बोल पर भी मुस्कुराना सीखो कि ये सौदा मार्केट में कोई नहीं है।